My dear students, today's our concept is sound of A. I mean pronunciation of A. When A letter is used in a sentence, its pronunciation is O. But it is used in only single, its pronunciation is A. जब इसका यूज हम किसी सेंटेंस में करते हैं तो उसका प्रोनाउंसिएशन हम अ से करते हैं, चाहे वो स्टार्टिंग में आवे चाहे मिड में हो। और यह जब सिंगल होता है तो सिंगल में इसे हम ऐसे ही प्रोनाउंसिएशन करते हैं। इसका सेकेंड रूल है, जब कोई भी वर्ड ए से शुरुआत हो तो उसका प्रोनाउंसिएशन हम अ से करते हैं। जैसे अहेड, अलोंग, एडमिशन, अलर्ट, अग्री, आजार माने अध खुला, इन सब की मीनिंग तो आप जानते होंगे। अपीयर शामिल होना, एप्लीकेशन प्रार्थना पत्र। नेक्स्ट रूल है, जब शब्द के अंत में ए आर, ए एन, ए एल, ए एन टी, ए एन सी ई हो तो ए का प्रोनाउंसिएशन भी हम अ से ही करते हैं। जैसे टी यू आर बी ए एन, टर्बन, टर्बन माने पगड़ी। यू आर बी ए एन, अर्बन माने शहरी। इसी प्रकार से नॉर्मल सामान्य, पिलर स्तंभ या खंभा, सर्वेंट नौकर। यहाँ ए एन टी लगा हुआ है, यहाँ ए आर है और यहाँ ए एल है। असिस्टेंस, यहाँ ए एन सी ई है। इसी प्रकार से और भी वर्ड्स हो सकते हैं, किंतु मैं पूरे दावे के साथ नहीं कह सकता हूं कि ऐसा ही रूल सभी जगह लागू होगा। इसका एक्सेप्शन है, अपवाद है। जैसे एरिया, यहाँ एरिया से शुरू हुआ, एरिया से नहीं शुरू हुआ, एरिया। यहाँ जो साउंड आ रहा है ए क्या आ रहा है, एनी। एप्पल, एज। तो ये एक्सेप्शन ऑफ द रूल है। इसके अलावा और भी वर्ड्स हो सकते हैं भी। नेक्स्ट रूल है, यदि शब्द में ए के बाद आर या यस, आर आए या यस हो तो ए का प्रोनाउंसिएशन आ से किया जाता है। जैसे सी ए आर, कार। अब यहीं पर हमने सी ए आर, कार का कर दिया। अगर यहीं आर के बाद ई आ जाएगा तो इसका दूसरा प्रोनाउंसिएशन हो जाएगा। लेकिन अभी मैं नेक्स्ट में बता रहा हूं। अभी इसको देखिए, ए के बाद आर हो, सी ए आर, जी ए आर, बी ए आर, सी ओ एस टी, आर हो या यस हो। लास्ट, एल ए एस टी, लास्ट, टी ए एस के, टास्क, पास्ट, पी ए एस टी। तो ये जब आर या यस हो ए के बाद तो इसका प्रोनाउंसिएशन आ से किया जाता है। नेक्स्ट रूल है, यदि ए के बाद एल या डबल एल हो तो ए का प्रोनाउंसिएशन आ से किया जाता है। आ का ही प्रोनाउंसिएशन यहां भी है, यहां भी। जैसे ये शुरुआत के वर्ड्स हैं, ये ए के बाद डबल एल, आल। एच के बाद ए आया है, डबल एल, हाल। बी के बाद ए के बाद, बी के बाद डबल ए के बाद डबल एल, बाल। जी के बाद ए आया है, डबल एल, गाल। टी के बाद ए आया, ए के बाद फिर डबल एल, टॉल, डबल एल, टॉल, कॉल। ऑलमोस्ट, ए के बाद एल, सिंगल एल आया है। ऑलवेज। ऐसे बहुत से वर्ड्स हैं, एज एग्जाम्पल मैंने दे दिया है आपको समझाने के लिए। यदि शब्द में ए के बाद आर ई शब्द हो, आर ई शब्द हो तो अब देखिए यहां प्रोनाउंसिएशन बदल गया। यहां मैंने अभी ऊपर समझाया कि सी ए आर है, जी ए आर है, लेकिन आर के बाद यदि ई आ गया तो प्रोनाउंसिएशन बदल गया।
क्या हो गया, ए अ के अर्थ में इसका प्रोनाउंसिएशन किया जाता है, जैसे CARE, एफ यहां क्या हो जाएगा केयर, ए केयर, FARE फेयर, DARE डेयर, CHARE शेयर, पेयर PARE बेयर, रेयर मीनिंग को आप जानते ही होंगे, मीनिंग आप